चुपचाप। हाँ सब यहाँ सब क्या गिर गया? हाँ बेटा, हाँ बेटा खाना है। हाँ यहाँ पे खाओ। पानी सादा पानी दे रहे हैं।
यहाँ पर 1 बज गया है। 1 बज गया है और हस्बैंड जी बस आ ही रहे होंगे। अर्शी को लेने गए थे और खाना वगैरह दीदी का और ओम का हो गया है और हम यहाँ भी आराम से बैठे हुए हैं। सारा काम हो गया है किचन का, खाना वगैरह तो मैंने सुबह ही थोड़ा बना दिया था। अभी बस मैंने रोटी बनाई है गर्मा गर्म, सबको खिला दिया है। हम हस्बैंड जी और आशी बचे हैं। आशी आ जाएंगे तो हम लोग साथ में खाएँगे और बस उसके बाद थोड़ा बहुत आराम करेंगे। फिर देखते हैं आगे और जो कुछ काम होगा वो करेंगे। इस समय बजने वाले हैं 1:30 बजने वाले हैं और मौसम बिल्कुल ये देखिए कैसा हो गया है। धूप चली गई है, बदली बदली सी हो गई है, ऐसा लग रहा है पानी बरसेगा। मौसम चेंज हो गया है, हवा चल रही है। हवा चल रही है ठंडी ठंडी। हमको स्कूटी चलाने दो। अच्छा फ्रीजर में लगा दो। थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू। और मैंने सही बात है। अरे मेरे को पहले से आती है एकदम प्रॉपर। खा ली है। खाओ दवा, दवा खाओ। एक मैंने खा ली। खाओ एक एक उठा के खाओ। खाओ चुपचाप खाओ दवा चुपचाप मुंह में रखो, मुंह में रखो। गद्दी बात, मुंह में रखो। दवा देखो नहीं खा रहे।